सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो ये वाला जो ब्लॉग है वो बहुत ही शानदार होने वाला है। क्योंकि मैं हल्द्वानी से जयपुर जा रहा हूँ। तो जयपुर का रेलवे स्टेशन काफ़ी सॉलिड है। जैसे जयपुर से आगे जाने का भी प्लान है और वो है खाटू श्याम मंदिर जो राजस्थान में पड़ता है। तो चलते हैं, आगे का सफ़र दिखाते हैं। पर आएगी। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 15014 चलते हैं, हमारी ट्रेन भी आने वाली है। 8:47 का टाइम है इसका। टिकट मैं भूल गया यार, घर ही मैंने व्हाट्सअप कराई है टिकट, पता नहीं क्या होगा। रेलवे स्टेशन जो है वो काफ़ी खूबसूरत है यहाँ का, कभी विजिट करना तो घूमना। रुद्रपुर सिटी। हम अभी रुके हैं मुरादाबाद में और 12:55 हुआ है रात को। और ट्रेन अभी करीबन 1 घंटे से रुकी पड़ी है। इस तरफ से ट्रेन आएगी, फिर रानीखेत एक्सप्रेस में इसके कुछ डब्बे जुड़ते हैं। तो चलते हैं, पता नहीं कब से। तो गाइस हम पहुंच चुके हैं जयपुर और मैं ज़्यादा ब्लॉग बना नहीं पाया क्योंकि रात को काफ़ी ज़्यादा नींद आ गई थी और मैं सो गया था। इस वजह से मैं बना ही नहीं पाया ब्लॉग ज़्यादा। बाकी आगे का पूरा दिखाऊंगा। तो हम अभी चलते हैं रेलवे स्टेशन से बाहर और बाहर जाके पकड़ते हैं ओला ऑटो और वहाँ से फिर अपने दोस्त के रूम पे जाएंगे सीधा। फिर वहीं पे ब्लॉग एंड करूँगा। बाकी यहाँ से जाते समय बीच बीच में दिखाते जाऊँगा। तुम कभी आओगे तो तुम्हें भी रास्ता मालूम पता चलेगा। ओके। नहीं, यहाँ नहीं, कहीं और जाना है। कहाँ जाओगे? कहाँ जाएंगे? तो ये देखो, ये बाहर का रेलवे स्टेशन है, जयपुर जंक्शन। बाहर से ऐसे दिखता है, ये एग्ज़िट है। ये एंट्री वाला तो और अच्छा दिखता है उधर से। एंट्री वाला जब आऊँगा तब थोड़ा सा दिखा दूँगा, लेकिन ये अभी एग्ज़िट वाला है। फिर भी पीछे से बहुत अच्छा दिखता है, लेकिन बहुत बड़ा है और काफ़ी अच्छा है। जयपुर सिटी, जयपुर जंक्शन। देखो यहाँ पे साफ़ सफाई वैसे काफ़ी है रेलवे स्टेशन की, और ये रोड भी काफ़ी बड़ी है। दिख रहा है कितना बड़ा है भाई, बहुत बड़ा है। तो वो कहीं चला थोड़ी जा। जयपुर जंक्शन। वैसे मेरे हिसाब से टिकट बुक करा लेते हैं हम। तत्काल में ऑनलाइन हो जाती है। हाँ, तो वो कर देगा तत्काल में ऑनलाइन। क्या कह रहा है? और हम पहुंच गए हैं जयपुर। ये रहे मेरे दो दोस्त
इनसे परिचय कराना था। हाँ वो वहाँ बोल भी रहा था ना, हाँ चलो। ये है जयपुर अभी खूबसूरत स्टेशन। To make your journey comfortable and convenient. कृपया वस्तुओं को इधर उधर न फेंकें। इनके लिए कूड़ेदान का उपयोग करें। Do not throw waste material around. Please use the dustbin provided. जब गाड़ी स्टेशन पर खड़ी हो, तो सरकारी का प्रयोग न करें। तो ये कुछ इस तरह से दिखता है रेलवे स्टेशन दूर से। चलते हैं फिर अब हम भी पकड़ते हैं ऑटो, ओला कैब वाला। पता नहीं कितने रुपए देते हैं यार ये लोग, बड़े ऑटो वाले बहुत लूटते हैं पैसे हर जगह के। यहाँ के भी लूटेंगे हमें, हम बाकी देखते हैं कितने पैसे देते हैं। मुझे लगता है शायद ओला कैब में हमने लिखा था उसमें ऐसे 250-300 रुपये दिखा रहा था। तो 200 रुपये में देखते हैं पटाखे अगर मांगता है तो, नहीं तो हम ओला कैब करते हैं। कौन मिलेंगे हमें? ये अंकल आए हैं, देखते हैं शायद यही अंकल मिलेंगे हमें। और हम अंकल के साथ ही जा रहे हैं क्योंकि अंकल जो हैं 200 रुपये में मान गए। पहले तो ये बोल रहे थे कि 250 रुपये, लेकिन इतना दूर नहीं है, पास में ही है। लेकिन वही है कि ऑटो वाले पैसे ज़्यादा मांगते हैं तो देने पड़ते ही हैं, और नए जगहों में जाके तो देने ही पड़ जाते हैं। तो इसलिए हमने पैसे 200 रुपये में डन किया और हम अभी जा रहे हैं। मैंने सब वीडियो ऐसे में बनाई है। खा दी अंदर अंदर सीधा। हेलो गाइस, तो मैं पहुंच चुका हूं। वैसे ब्लॉग एंड करने का मौका नहीं मिला था, बहुत गर्मी लग रही थी, तो इसलिए मैंने सोचा नहा धो के सीधे ब्लॉग एंड तभी करता हूं। तो वहां से आए रेलवे स्टेशन से, रूम पे आ गए, रुके हैं रूम पे। बारिश थोड़ी थोड़ी बहुत है। दिखाऊं व्यू कैसा है पीछे का? घर ही घर है बस। क्या कर रहा है ये? है ऐसा है यहाँ से। ठीक है फिर, टाटा बाय बाय।